दोस्तों, क्या आपके जोड़ों से भी कट कट की आवाज आती है या आपको आदत है अपने जोड़ों को क्रैक करने की क्योंकि आपको इसमें रिलीफ मिलता है? तो आइए आज का पूरा वीडियो इसी विषय पे है कि क्या क्रैकिंग साउंड करना सही है या गलत है और इसके क्या कारण होते हैं और क्रैकिंग साउंड को अगर आपको आता है तो इसको आप घर पे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका डॉक्टर रजनीश त्रिपाठी, सीनियर कंसल्टेंट ग्लोबल पेन एंड स्पाइन क्लिनिक। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड की। मोस्टली आपके जॉइंट के लिगामेंट या बोन के रब के या फ्रिक्शन की वजह से आपके जोड़ों में आवाज आती है। अक्सर आपने देखा होगा लोगों को जब वो खाली बैठे रहते हैं तो वो अपने क्रैक करते हैं साउंड को, जिससे उनको अक्सर रिलीफ भी मिल जाता है। तो आइए जानते हैं कि क्रैकिंग पॉपिंग साउंड क्या होता है। अक्सर मैंने देखा है बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, मुझे क्रैकिंग साउंड करने की आदत है या मुझे बार बार अपने जॉइंट्स को क्रैक करने पर आराम महसूस होता है, तो लेकिन ये हैबिट पड़ गई है तो इसकी वजह से डरते हैं कि कहीं मुझे कोई आर्थराइटिस तो नहीं हो गया या मेरी हड्डियां कमज़ोर तो नहीं हो गई। तो आज मैं उन साथियों को बताना चाहता हूं कि दोस्तों, अगर आपके घुटनों या जॉइंट्स में कट कट की आवाज़ आती है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई बीमारी हो, ऐसा कभी कभी नॉर्मली भी होता है क्योंकि आपके जॉइंट्स में ऐसी संरचना होती है जिसकी वजह से इनमें क्रैक की आवाज़ आती है। इसको कैविटेशन साउंड भी कहते हैं। तो इसके कई प्रकार होते हैं। जैसे मोस्टली क्या होता है कि हमारे जॉइंट में एस्केपिंग ऑफ गैसेस, हमारा जॉइंट जो है एक कैप्सूल से बना होता है और कैप्सूल के अंदर साइनोवियल फ्लूइड होता है। तो जैसे ही आप अपने जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं तो स्ट्रेच करने से वहाँ पर स्पेस क्रिएट होता है। जो स्पेस क्रिएट होता है उसके अंदर कुछ गैसेस होती हैं, जो गैसेस मोस्टली कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन का मिक्सचर होती हैं। तो जैसे ही वो आप अपने जॉइंट को स्ट्रेच करते हैं वो गैसेस रिलीज होती हैं और उसमें आपको एक एयर बबल्स ब्लास्ट होता है। दिस साउंड, ये ही क्रैपिटा साउंड, इसको कैविटेशन भी बोलते हैं। जैसे ही उसको बोलते हैं तो उसको बोलते हैं लोग कि जॉइंट में पटाखे निकल आए। तो आपका जैसे ही आपका एयर बबल्स रिलीज होता है तो वहाँ पर साइनोवियल फ्लूइड का फ्लो बढ़ जाता है, तो आपके जॉइंट में लुब्रिकेशन आ जाता है जिसकी वजह से आपको आराम मिलता है। और इसके कुछ पैथोलॉजिकल कारण भी होते हैं। कभी कभी आपने देखा होगा कि जो बोन के अंदर घिसावट भी आती है, तो क्रैपिटा साउंड कभी कभी बोन की वजह से भी आता है। ऐसा मोस्टली फ्रैक्चर के केसेस में होता है। जब आपकी हड्डी टूट जाती है तो जो जोड़ आपस में, हड्डियाँ आपस में टकराने लगती है, घिसती हैं, जिसकी वजह से भी अक्सर कट कट की आवाज़ आती है। तो ये थोड़ा सा सीरियस मामला है। कभी कभी हमारे बर्सा मेम्ब्रेन्स की वजह से भी क्रैपिटा साउंड क्रिएट होता है। हमारी जो है हर एक जॉइंट में बर्सा मेम्ब्रेन्स होती है, तो बर्सा मेम्ब्रेन जब घिस जाती है तो कट कट की आवाज़ आती है। तो इसको एक दूसरा कॉज कहते हैं। तो दोस्तों, ये 3 प्रकार के मैंने कॉजेस बताए हैं। लेकिन अगर आपके जॉइंट में कोई दर्द नहीं होता, कोई इन्फ्लेमेशन नहीं है, कहीं कोई जलन नहीं है तो या सूजन नहीं है और खाली कट कट की आवाज़ आ रही है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये नॉर्मल होता है। तो अब हम लोग जानते हैं कि इसको ठीक कैसे करेंगे। एक क्वेश्चन मैं आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। अक्सर मेरे मरीज मेरे से ये पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, जो फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं या कायरोप्रैक्टर होते हैं वो स्पाइन को जब एडजस्ट करते हैं तो उसमें भी तो क्रैकिंग साउंड आता है। तो दोस्तों, मैं आपका एक कन्फ्यूजन दूर करना चाहता हूं। जो कायरोप्रैक्टर या फिजियोथेरेपिस्ट क्रैकिंग साउंड करते हैं वो मोस्टली आपके नेक और स्पाइन को हाई वेलोसिटी थ्रस्ट की वजह से हाई वेलोसिटी थ्रस्ट दे करके उसको अलाइनमेंट करते हैं। मतलब जो उसमें जॉइंट डिस्प्लेसमेंट हो जाता है उसको वापस एडजस्ट करते हैं। तो वो जॉइंट एडजस्टमेंट के लिए जो क्रैकिंग साउंड करते हैं वो उसमें कोई इतनी दिक्कत नहीं होती। लेकिन जो भी आप कभी ऐसा कराएं तो एक एक्सपर्ट कायरोप्रैक्टर के पास इसको कराएं। मोस्टली इसको लोग सेल्फ करने लगते हैं तो वो अक्सर खराब हो सकता है, आपके जॉइंट वीक हो सकते हैं या आपको गलत डायरेक्शन में आप कर लेंगे तो इससे आपको नुकसान हो जाएगा। अगली बात मैं कहना चाहता हूं कि जो लोग क्रैपिटा साउंड ज़्यादा निकालते हैं अक्सर वो क्या है, वो उनको एक आदत पड़ जाती है, वो लगातार जब भी खाली बैठे हैं तो उसको करते रहते हैं। तो ये चीज़ गलत होती है क्योंकि क्रैपिटस जब भी आप निकालें तो उसके बीच में लगभग आधे घंटे का गैप करना चाहिए। जो कायरोप्रैक्टर ये वीडियो देख रहे हैं मैं उनको भी एक टिप देना चाहता हूँ कि जब भी आप मरीज को कायरोप्रैक्टिक करने के लिए तैयार करें तो पहले तो उसका BVI टेस्टिंग जरूर चेक करें। अगर BVI टेस्टिंग पॉजिटिव है तो उसको क्रैकिंग नहीं करनी है क्योंकि इससे पेशेंट को डैमेज हो जाता है, क्योंकि नेक करने से प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसको नहीं करना है। दूसरी बात है कि जो अगर आपने किसी को क्रैक किया है तो लगभग 1 घंटे के बाद ही दोबारा उसको क्रैक करिए, क्योंकि
उस समय आपको क्रैक करने के तुरंत बाद आपको गैसेस रिलीज नहीं होगी और आपके लिगामेंट में एक्स्ट्रा प्रेशर आएगा। और जो हमारे पेशेंट हैं जो लगातार क्रैकिंग साउंड करते रहते हैं, उनको मैं कहूँगा कि आपको एक बार करना, अगर अचानक कभी आपको रिलीज करने से आपकी आवाज़ आ जाती है तो ये तो नॉर्मल है, लेकिन लगातार अगर आप हर 5-10 मिनट में इसको फिंगर को जॉइंट को क्रैक करेंगे तो आगे चल के ये जॉइंट आपके वीक हो सकते हैं, आपके लिगामेंट वीक हो सकते हैं, या अगर आगे चल के आपको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। आपकी कभी कभी बोन की वीकनेस की वजह से भी क्रैकिंग साउंड आ जाते हैं, या जिनके शरीर में आयुर्वेद के मत के अनुसार अगर आपकी शरीर वातज है, वात प्रकृति अगर आपकी ज़्यादा बढ़ती है, स्टिफनेस बढ़ती है, तो भी क्रैकिंग साउंड आता है। क्यों? क्योंकि उनकी हड्डियां वीक होती हैं। तो बोन वीकनेस भी एक बार क्रैकिंग साउंड आने का कारण बन सकता है। तो दोस्तों, इतनी सारी बात करने के बाद अब मैं आपको कुछ होम रेमेडीज बताना जा रहा हूं जिसको आप करके आप अपने क्रेपिटल साउंड को, या जो भी क्रैकिंग में कट की जो घुटनों से पटाखे निकलते हैं या जोड़ों में आवाज़ें आती हैं, इसको काफी हद तक कम करेंगे। तो चलिए आपको होम दोस्तों, अगर आपकी हड्डियां वीक होने की वजह से आपके घुटनों से या आपके जोड़ों से कट की आवाज आती है, तो इसके लिए आपको कैल्शियम रिच डाइट लेनी पड़ेगी, या आप चाहें तो आप किसी कुशल चिकित्सक से चेक करा लीजिए या ब्लड सैंपल कराइए कि आपका कैल्शियम विटामिन डी वीक तो नहीं है। कैल्शियम विटामिन डी रिच युक्त डाइट लेने से भी आपके जोड़ों की कट की आवाज़ को कम किया जा सकता है। अब कैल्शियम वाली चीज़ें किस में होती हैं? तो जिनको भी जोड़ों में आवाज़ आती ज़्यादा, वो हल्दी वाला दूध रोज़ रात में पीने की आदत डालें। 1 गिलास दूध में आप चुटकी भर हल्दी, जो भी घर में आपकी पिसी हो, बाजार की हल्दी नहीं लेना है क्योंकि उसमें मोस्टली कलर एडेड होता है, तो वो कलर आपको नुकसान कर सकता है। तो घर में हल्दी ला करके पिसवा करके उसको 1 चुटकी दूध में डाल करके रोज रात में सोने से आधे घंटे पहले आपको पीना है। 2 से 3 महीने तक करिएगा, देखिएगा आपके जोड़ों की कट की आवाज़ भी कम हो जाएगी और आपके जोड़ों में होने वाले दर्द को भी काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं। और हल्दी, जो कि कोरोना काल चल रहा है, हल्दी आपके लिए इम्यूनिटी का भी काम करती है। हल्दी आपको इम्यूनिटी बूस्टर के लिए काम करती है, तो इससे रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाएगी। दूसरी रेमेडी मैं बताना चाहता हूँ, मेथी का पानी। रात में आप 1 गिलास पानी में 1 चम्मच मेथी दाना, जिसको फेनुग्रीक सीड कहते हैं, मेथी दाना आप बाजार से ले लीजिएगा, उसको रात में भिगो के रखिए। सवेरे जब वो भीग के फूल जाएगा, उसको किसी छन्नी से छान करके और उस पानी को पीना है। और पानी जो भी क्योंकि वात की प्रकृति भी इसमें कारण होती है, मैंने अभी आपको बताया, तो हमेशा पानी आप बैठ के पिएंगे, खड़े होकर पानी नहीं पीना है। तो इसको बैठ के पीना है और जो बची हुई मेथी है उसको चबा चबा करके आप खाइए। इससे आपको कैल्शियम आपकी भरपूर आपकी बॉडी में पहुंचेगा, जो आपके अर्थराइटिस के लिए तो अच्छा है ही है, जोड़ों की कटकट की आवाज़ को 2 से 3 महीने में ठीक करेगा। और दूसरी बात है, मेथी के अंदर गुड़ होता है, ये आपका जो है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन ही बढ़ाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन आपके लिगामेंट की फ्लेक्सिबिलिटी को मेंटेन करता है, आपके वेट के लिए बहुत अच्छा होता है। तो जितने भी और जो हमारे मेल पुरुष हैं, उनको तो मैं कहूँगा कि आप ये मेथी वाला पानी ज़रूर पिएं, इससे आपका टेस्टोस्टेरोन मेंटेन होगा, तो आपके जोड़ों की फ्लेक्सिबिलिटी और आपके लिगामेंट में स्ट्रेंथ आएगी। नेक्स्ट रेमेडी में बताना चाहता हूँ चने की। जो भुना हुआ चना होता है उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, कैल्शियम, बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर होती हैं, और ये पेट को भी सही रखता है, क्योंकि अगर आपका पेट सही रहेगा तो आपकी वात की प्रकृति अपने आप कम हो जाएगी। तो दिन में किसी भी समय आप 1 मुट्ठी चना अगर आप भुना हुआ खाते हैं या अगर उसके साथ गुड़ खाते हैं, तो इससे आपके बॉडी में कैल्शियम काफ़ी हद तक पूरा हो जाएगा। या आप चाहें तो सर्दियों में तिल और गुड़ का जो लड्डू बनता है वो भी घर में बनवा लीजिए, मम्मी अपनी माता बहन जो भी हैं उनसे, और उसका सेवन लगातार करिए। इन सब चीज़ों से कैल्शियम आपकी बॉडी को भरपूर मिलेगा। कैल्शियम ज़्यादा होने से अगर आपकी बॉडी में बैलेंस हो जाएगा तो आप अपने क्रेपिटल साउंड को ठीक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगातार जोड़ों में दर्द बना रह रहा है, फिर भी चलने में, सीढ़ी चढ़ने पर, बैठने में कट की आवाज आती है, तो दोस्तों ये नॉर्मल नहीं है। इसके लिए हो सकता है कि आपको अर्थराइटिस डेवलप हो रहा हो, क्योंकि उसमें बोन घिस रही हैं। इसके लिए मैं आपको राय देना चाहता हूं कि बिना देर किए आप अपने ऑर्थोपेडिक या फिजियोथेरेपिस्ट जो भी आपके नियरेस्ट हों उनसे राय लीजिए और अपने उस ज्वाइंट की पूरी जांच कराइए कि कहीं आपको अर्थराइटिस या कहीं गाउट की प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। ठीक है दोस्तों, और मैं अपने दोस्तों को एक चलते चलते टिप्स देना चाहता हूं कि अगर आपके जोड़ों में दर्द नहीं है, नॉर्मल आवाज आ रही है, तो उसमें लुब्रिकेशन करने के लिए कुछ एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स भी आप घर पे कर सकते हैं। अगर आपके घुटनों में आवाज आती है तो अपने लेफ्ट हैंड के मिडिल फिंगर का ये जो ज्वाइंट होता है, ये नी ज्वाइंट होता है। इस नी ज्वाइंट को इस तरीके से आपको ट्विस्ट करना है। देखिए,
अगर आपके घुटनों में तकलीफ है तो ये आपका घुटने का नी जॉइंट होता है, मिडिल जॉइंट। इसको इस तरीके से आप ट्विस्ट करिए या इसमें मेथी, एक टेप लेकर के मेथी लगा करके उस मेथी दाने को यहाँ पर आप बांध के दिन भर उसको दबाइए। इससे यहाँ पर ब्लड सप्लाई बढ़ेगी, साइनोवियल फ्लूइड का फ्लो बढ़ेगा और यहाँ पे किसी प्रकार की वात का डिपोजिशन अगर होगा, जो है यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएगी तो वो भी रिलीज हो जाएगी। दोनों हाथों में ये मिडिल फिंगर, देखिए मिडिल फिंगर को यहाँ पर इस तरीके से आपको ट्विस्ट करना है। ये अगर आपके एल्बो में पेन होता है तो यहां पे करिए। अगर आपके कंधे में पेन होता है तो सबसे लास्ट, उंगली के सबसे लास्ट जॉइंट पर, यहां पे कंधे के लिए, ये जॉइंट कंधे के लिए होता है, इसको ट्विस्ट करते रहिए। अगर आपको कमर में दर्द होता है और कमर को आप बहुत क्रैक करते हैं फिर भी कमर में भारीपन बना रहता है, अक्सर दर्द बना रहता है, ऑफिस से बैठने पर भारीपन हो जाता है, तो आप अपने लेफ्ट हैंड के रिंग फिंगर का सबसे लास्ट जॉइंट जो है इसको इस तरीके से ट्विस्ट करेंगे, इस तरीके से। अगर आपको कमर दर्द होगा तो मेरे साथ करके देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर पेन फील होगा। अगर आपको पेन है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके कमर में कुछ ना कुछ भारीपन या वात डिपॉजिट है या स्पाज्म होगा। तो इसको रिलीज करने से यहाँ पर ब्लड का फ्लो, क्योंकि एक्यूप्रेशर आने के हिसाब से पेन है तो इसका मतलब प्रॉब्लम है, तो उस प्रॉब्लम को पेन के थ्रू ठीक कर सकते हैं। तो इस पॉइंट को अगर आप ट्विस्ट करेंगे तो इससे कमर में सप्लाई, ब्लड सप्लाई बढ़ेगी, वात रिलीज होगी, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी और आप अपने कमर दर्द को भी ठीक कर सकते हैं। ये आप दोनों हाथों के रिंग फिंगर में कर सकते हैं, लेकिन लेफ्ट हैंड में स्पेशली ये लोअर लंबर का पॉइंट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि लेफ्ट हैंड को करिए। और यहाँ पर किसी भी पेपर सर्जिकल शॉप पे जाकर, मेडिकल के सर्जिकल शॉप पे जाकर के उसको बोलेगा पेपर टेप दे दो 1 इंच वाला, मोस्टली माइक्रोपोर लिकोपोर का आता है, उसमें आप मेथी के दाने लगा करके एक लंबी लाइन बना लीजिए और यहाँ पर इसको रिंग बना करके रैप कर लीजिए और इसको ट्विस्ट करिए। दोस्तों इसको करके देखिएगा, आपको बहुत आराम मिलेगा। आशा करता हूं कि आपको आज का मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। काफी एफर्ट के साथ काफी कुछ चीजें मैंने बताई, इसलिए थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो इस हेल्थ वाइज को चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए, लाइक करिए और मेरे साथ बने रहने के लिए इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको सबसे पहले मिले। हम लगातार ऐसे ही अच्छे वीडियो आपके लिए बना के लाते रहेंगे, तो बने रहिए मेरे लिए, जब बने रहिए मेरे साथ। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।